स्वागत है फिर से आपको मेरे YouTube चैनल में गाइस। आज बहुत दिनों बाद आप लोग को मौका मिला कि सैटरडे संडे को ही मुझे मौका मिलता है तो आप लोग से थोड़ा बात करने के लिए। तो आज का वीडियो तो बस यही है कि एक्चुअली मेरा जो काफ़ी दिन से मोटो ब्लॉग करते वक्त ये वीडियो बनाते वक्त तो नॉइस ज़्यादा आता है, तो उसके चलते तो उसको मैंने सोल्यूशन बहुत बार ट्राई किया, पता नहीं अभी कैसा होगा। आई होप कि अभी अच्छा हो। तो नॉइस बैकग्राउंड नॉइस जो आता है तो उसी के ऊपर में है। तो साथ ही साथ थोड़ा सा हम अपनी स्कूटी को भी ठंडी को भी धोने चाहते हैं, क्योंकि काफ़ी दिन से इसको धोया नहीं है तो उसका भी बुरा हाल है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरा जो सॉल्यूशन जो है वो थोड़ा कामयाब होगा पहले से बेहतर, क्योंकि वॉइस ऐसे राइड करते वक्त जो वॉइस आता है ना वो आप लोग को सही से सुनाई देना चाहिए, तभी तो सफ़र का मज़ा आता है। जहाँ पर हम अभी जाएंगे तो वहाँ पहुँच करके आपको दिखाऊंगा कि जो मेरा ठंडी का जो हालत है वो अभी कैसा है। तो यहाँ से हम लेते हैं लेफ्ट। चलिए, पहले से बेहतर हो वॉइस रिकॉर्डिंग, बस फिंगर क्रॉस। गाड़ी धोना एक बहाना ही था। मुझे लगता है अभी एक्चुअली इस हिसाब से मैं फील कर रहा हूँ ना कि थोड़ा सा बेहतर तो होगा बैकग्राउंड में उसको लेके। होप फॉर द बेस्ट, ये सही सलामत काम कर रही है। इसी के साथ हमारा आज का डेस्टिनेशन ये रहा, हमारा मंच। यहाँ से हमें को लेना है लेफ्ट, सीधा अंदर घुसाना है ताकि स्कूटी धोने में आसान हो। ये पाया ये है आपका एक ऑफिस है, ये टाउन प्लानिंग ऑफिस है ये। तो इसके नीचे में ही ग्राउंड में ही है इसका वो जो। तो ऐसे तो कुछ तो दिखाने लायक नहीं है। तो मैंने थोड़ा देर पहले बताया आपको मेरा जो स्कूटी का जो हालत है वो इस प्रकार है। देख सकता है कितना किच्चर है भाई। वैसे इतना तो गंदा तो नहीं दिखाई दे रहा है, फिर भी मतलब एक होता है ना जो लुक्स आना चाहिए वो नहीं आ रहा। तो चलिए फटाफट इसको आज भी हम वॉश करते हैं। फाइनली ये गाइस हो चुका है, मेरा जो करना था वो कर चुका है। तो आइए इस पर थोड़ा पहुँचते हैं और थोड़ा सुखने देते हैं धूप में। तब तक मैं आपसे बातें करता हूँ।
तो फिलहाल के लिए इसको मैं अभी सूखने देता हूँ, थोड़ा सा पोंछ के पानी वानी को। फिलहाल ये स्कूटी को थोड़ा सा अभी धूप में सूखने देते हैं। तब तक मैं आप सबसे थोड़ा सा बात करना चाहता हूँ। इसको भी फिलहाल यहीं पे रख देता हूँ। तो इस प्रकार का दिखता है अभी वॉश करने के बाद। तो कैसे हैं गाइस आप सब? मुझे पता है आपको ये वीडियो अच्छा ही लगा होगा। तो अभी वैसे कि थोड़ा सा मतलब ये मेरा स्कूटी को धोने के बाद थोड़ा धूप में रखा, लेकिन एक बात मैं बताना चाहूँगा कि जब आप अकेले मतलब सोलो राइड करते हो या सोलो कहीं पे भी आप जाते हो ना, आपको वो तकलीफ होता है। तकलीफ इसलिए कि आपको जब वीडियोस एंगल लेना होता है या फिर आप खुद को मतलब लेना चाहता है, तो उससे में बहुत थोड़ा सा तकलीफ होता है कि आपको एंगल चेंज करने में, और आप ऐसे पकड़ के आप चीज़ों को नहीं दिखा सकता है। तो वही एक चीज़ मैं रिकमेंड करूँगा कि आप अगर जाते हो तो ज़रूर एक साथ आपके साथ लेके जाइए, क्योंकि वो आपके पीछे रहेंगे और आपको खबर करते रहेंगे, तो थोड़ा अच्छा लगता है। तो वही है, थोड़ा सा समस्या है, लेकिन क्या करें। लेकिन मैं हमेशा खुद को ये करता हूँ कि सोलो ही राइड और सोलो ही कहीं पर भी मुझे जाता है तो अच्छा लगता है। क्योंकि किसी के साथ आप जाओगे या फिर किसी दोस्त के साथ आप जाओगे तो आपको उसमें क्या होता है कि रुकना होता है, साथ में चलना होता है, हर चीज़ में आपको थोड़ा मतलब पीछे को देख के चलना होता है। तो वो चीज़ थोड़ा सा मेरे लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि मुझे अनकम्फर्टेबल लगता है। तो बस ऐसे ही। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो क्या करना है आपको पता है, लाइक, कमेंट्स और शेयर करें आपके जितने भी दोस्त हैं, भाई बहन हैं, उन सभी को। और जो लोग इस चैनल को नए देख रहे हैं वो ज़रूर उसमें सब्सक्राइब आ रहा होगा तो उसको ज़रूर टैप कर देना। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट राइड, नए डेस्टिनेशन और नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए वाह।